हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मेडिकल बुक में। दोस्तों आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में, मतलब कफिंग के बारे में या कफ के बारे में। दोस्तों कफ क्या होता है, कफ कितना बार आना, मतलब खांसी कितना बार आना नॉर्मल है, और खांसी आने के कारण क्या है, खांसी आने के लक्षण क्या हैं, और खांसी मतलब कब नॉर्मल है या कब सीरियस, हमें कब चिंता करने की आवश्यकता है, साथ में खांसी कितने प्रकार की होती है और खांसी के इलाज क्या है, ये सारा कुछ आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों खांसी कोई बीमारी नहीं होती, ये हमारे बॉडी का एक रिफ्लेक्स एक्शन होता है या डिफेंसिव मैकेनिज्म होता है। दोस्तों ये हमारी बॉडी की सुरक्षा के लिए, मतलब फेफड़े की सुरक्षा के लिए बेसिकली बॉडी ही करती है, जिससे कि जर्म या बैक्टीरिया जो आपके फेफड़े में इंटर करते हैं वो बाहर निकल जाएं, या किसी भी तरीका का जो इन्फेक्शन हो रहा है वो बाहर निकल जाए। दोस्तों अब बात करते हैं कि खांसी आना, कितनी बार खांसी आना नॉर्मल है। बेसिकली खांसी दिन में 2-4 बार अगर आती है तो वो बिल्कुल नॉर्मल है, जो कि आपके फेफड़े के लिए बिल्कुल लाभदायक है, क्योंकि ये खांसी आपके डिफेंस में, आपके बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है जो कि फेफड़े को सुरक्षित रखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों अब बात करते हैं कि खांसी कब नॉर्मल है या कब सीरियस है, हमें कैसे पता चलेगा। तो दोस्तों मैं आपको कुछ बता देता हूँ पॉइंट की, जिसको आप देखते हुए आप ये मतलब ये रिकॉग्नाइज कर पाएंगे या पहचान जाएंगे कि खांसी नॉर्मल है या फिर सीरियस है। दोस्तों पहला होता है आपका कि खांसी बलगम आ रहा है मुंह से जब आप खांसते हैं, या फिर ड्राई कफ या सूखी खांसी आ रही है। दोस्तों अगर आपको खांसी के वक्त मुंह से बलगम आ रहा है, बलगम पीले या हरे कलर का है, साथ में बलगम से बदबू आ रहा है, तो आपको एक बार डॉक्टर को ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि बलगम पीले या हरे कलर का होना, साथ में बदबू का होना एक ब्रोंकाइटिस या टीबी या बड़ी बीमारी से एसोसिएटेड हो सकता है। दोस्तों अगर आपको शाम को बुखार चढ़ता है और रात को बुखार रहता है, 101 डिग्री फ़ारेनहाइट का बुखार बना हुआ है, टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, बॉडी का टेम्परेचर 101 डिग्री बना रहता है बराबर, बॉडी गर्म रहती है, रात को पसीना आता है, तो ये सब कारण एक बड़ी बीमारी का संकेत कर सकते हैं, पर ज़रूरी नहीं आपको बड़ी बीमारी हो। तो दोस्तों एक बार डॉक्टर से सलाह लेना आवश्यक है। साथ में अगर आपको खांसी आती है और घर घर की आवाज़ आती है, घर घर की आवाज़ आती है, जैसे कि कहते हैं कुकुर खांसी, तो अगर उस टाइप का आवाज़ आता है तो आपको डॉक्टर को ज़रूर मिलना चाहिए। दोस्तों सांस लेने में दिक्कत हो, मतलब सांस लेने में जैसे लग रहा है सांस पूरी नहीं ले पा रहे हैं, पूरी तरीके से सांस लेने के बाद भी हमें संतुष्टि नहीं मिले, तो आपको डॉक्टर को ज़रूर मिलना चाहिए। और खांसते समय अगर आपके बलगम में ब्लड आता है, मतलब ब्लड का कुछ स्टेन आता है या दाग धब्बा आता है ब्लड का, तो आपको ज़रूर मिलना चाहिए डॉक्टर से, क्योंकि ये टीबी के लक्षण से जुड़ा हुआ होता है, तो टीबी आपको हो सकती है। और साथ में अगर फ्रेंड आपको खांसी आती है और 1-2 हफ्ते से आप दवा कर रहे हैं, या मतलब तो 2-3 हफ्ता हो गया आप दवा कर रहे हैं फिर भी ठीक नहीं हो रही है, तो आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, और डॉक्टर आपकी जांच करवाएंगे और आपको क्लेरिफाई कर देंगे कि आपको कोई दिक्कत है या फिर नॉर्मल खांसी है। तो दोस्तों अगर आपको वैसे ही नॉर्मल खांसी आ रही है 1-2 हफ्ते से, तो वो नॉर्मल जर्म बैक्टीरिया, धूल मिट्टी, किसी भी चीज़ से इरिटेशन के कारण, नॉर्मल वायरल फ्लू या जुकाम के कारण से होने वाली खांसी हो सकती है, इसलिए आप ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। पर जो ऊपर में जो अभी मैं पहले सिम्टम बताया हूँ, वैसा अगर सिम्टम आपसे मैच करता है तो आप डॉक्टर से मिलें। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं खांसी कितने प्रकार की होती है। दोस्तों खांसी बेसिकली 6 प्रकार की होती है, जिसमें पहला होता है ड्राई कफ, मतलब सूखी खांसी, दूसरा होता है वेट कफ, मतलब गीली खांसी, तीसरा होता है वूपिंग कफ, चौथा होता है बार्किंग कफ, पाँचवा होता है आपका बर्निंग कफ, एंड छठा एंड लास्ट होता है आपका सीरियस कफ। तो इसमें से मुख्य रूप से जो 2 टाइप की ही खांसियाँ होती हैं। पहला होता है ड्राई कफ, मतलब नॉन प्रोडक्टिव, जिसमें कफ आपके मुंह से नहीं निकलता हो खांसी के वक्त, और दूसरा होता है वेट कफ, जिसमें आप खांसते वक्त आपके मुंह से बलगम निकलता हो, उसे वेट कफ कहते हैं। और तीसरा एक और भी इम्पोर्टेंट खांसी होती है, मतलब एक और भी इम्पोर्टेंट कफ होता है, वो होता है वूपिंग कफ। दोस्तों इस वूपिंग कफ में क्या होता है, जब आप खांसते हैं तो आपको एक गुर्र गुर्र की आवाज़, जैसे इस तरह की आवाज़ आपको सुनाई देती है।
दोस्तों हुपिंग कफ अगर आपको ऐसा घर घर की आवाज़ सुनाई देता है आपको, तो भी आपको डॉक्टर को मिलना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। दोस्तों जो ड्राई कफ होता है उसका अलग ट्रीटमेंट होता है, क्योंकि उसका अलग कारण भी होता है होने का, और जो वेट कफ होता है उसका अलग ट्रीटमेंट होता है, क्योंकि उसका कारण भी अलग होता है और वो कुछ बीमारियों से एसोसिएटेड भी होता है, मतलब कुछ और बीमारियों से भी जुड़ा होता है। तो दोस्तों जो ड्राई कफ होता है वो बेसिकली आपके गले में इरिटेशन महसूस होगी, आपके गले में जैसे लगता है खुजली हो रही है, या आपके गले में कुछ अटका हुआ इस तरह का अगर आपको फीलिंग आता है, ईचिंग हो रही है और बॉडी पे रैशेज पड़े हैं, या बार बार खांसी आ रही है, बलगम नहीं आ रहा है, तो ये सब ड्राई कफ के लक्षण हैं। अब वेट कफ में क्या होता है, आपके मुंह से बलगम आना, और जब आप खांसते हैं मुंह से बलगम आता है, साथ में ब्लड आता है, तो ये तो मान लीजिए टीबी का लक्षण हो सकता है। पर अगर सिर्फ बलगम आता है तो ये वेट कफ में आता है। तो इन सब के होने का कारण क्या होता है, तो ड्राई कफ का तो आपको पता ही है, वेट कफ का बता देता हूँ। वेट कफ में क्या होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, वायरल फ्लू हो सकता है, ब्रोंकाइटिस हो सकता है, स्मोकिंग की वजह से हो सकता है, पोस्ट नजल ड्रिप की वजह से हो सकता है, एसिड रिफ्लक्स की वजह से हो सकता है, निमोनिया की वजह से हो सकता है, प्लूरल इफ्यूजन की वजह से हो सकता है, जिसमें आपके फेफड़े के निचले वाले पोर्शन में पानी भर जाता है। दोस्तों वेट कफ को के ट्रीटमेंट में जो मेडिसिन यूज किया जाता है वो बेसिकली म्यूकोलाइटिक एजेंट होते हैं, और कुछ एंटीबायोटिक चलती हैं, जैसे कि जिथ्रोमाइसिन चलता है इसमें, जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कम करने के लिए यूज होता है। तो इसमें कुछ जो मेडिसिन चलती हैं उसको हम अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे, और ड्राई कफ का जो ट्रीटमेंट है उसको भी अलग वीडियो में मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा आपके लिए, उसमें डिस्कस करेंगे पूरा ट्रीटमेंट क्या है, कौन सा सिरप चलेगा ड्राई कफ में, या वेट कफ में कौन सा सिरप चलेगा, कौन सी एंटीबायोटिक देना है, कब देना है, कैसे देना है, ये सारा कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप नेक्स्ट वीडियो मेरा जल्दी ही आएगा, कल या परसों में आ जाएगा, आप उसको ज़रूर देखें। ओके फ्रेंड, देखने के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।